गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ब्रोमैक्सल का फार्मूला सिरप। सो अगर आपके फिजिशियन ने आपको ये एडवाइस करा है और आप जानना चाहते हैं कि ये किस बीमारी में यूज़ होता है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। आप अपने फिजिशियन की एडवाइस से ही इसे यूज़ करिएगा, अदरवाइज नहीं। तो चलिए आज जान लेते हैं इसके यूजेस। तो ब्रोमैक्सल कफ सिरप एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड टर्ब्यूलाइन सल्फेट गोएपनेशियन एंड मेंथल सिरप है। इसकी बाहर से पैकेजिंग कुछ ऐसी है एंड इसकी रेट है 82। तो चलिए अब देख लेते हैं इसकी अंदर से पैकेजिंग कैसी है। सो अंदर से मुझे इस टाइप की बोतल मिलती है एंड इसकी पैकेजिंग भी बॉक्स जैसी ही है। अब जान लेते हैं इसके यूजेस। तो ब्रोमैक्सल कफ फार्मूला सिरप। सो ये सिरप उन लोगों के लिए है जिनके शरीर में बैक्टीरिया से खांसी उत्पन्न हो जाती है, जिससे कि लोग समझ नहीं पाते हैं कि उनकी खांसी क्यों नहीं जा रही है। वो खांसी के बहुत से सिरप तो लेते हैं बट उनकी खांसी नहीं जाती है। तो ये बैक्टीरिया मारने का सिरप है। अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो ये आपके शरीर के सारे बैक्टीरिया को मार देगा, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। सो अगर आपकी खांसी नहीं जा रही है, आप बहुत परेशान हैं, आपके फिजिशियन ने ये एडवाइस करा है, तो बिना किसी झिझक के इसे जल्दी से अप्लाई कर लीजिए। सो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। और अगर आपको किसी और मेडिसिन का यूजेस जानने हैं तो मुझे आप कमेंट कर सकते हैं। बाय बाय।